वीर जवानों की जिनकी शहादत पर आज के भारत की बुनियाद टिकी है। आइए मिलते हैं भारत माता के उन वीर सपूतों से। राम प्रसाद बिस्मिल के निर्देशों पर भगत सिंह और सुखदेव चंद्रशेखर आजाद उर्फ पंडित जी से मिलने जाते हैं। ऑडियो सही है। देव, पंडित जी कहाँ हैं? कहीं अंग्रेजों की चाल तो नहीं? भगत, तुम ये रुको, मैं देख कर आता हूँ। एक हिंदुस्तानी, ना नाम बताओ। एक क्रांतिकारी, ना नाम बताओ वरना गोली मार दूंगा। पंडित जी, यही भगत है। ओ, तो बताना चाहिए था ना, वरना यही शहीद हो जाते। पंडित जी इस देश की आजादी के लिए पैदा हुए हैं और इसी के लिए शहीद हो जाएंगे। आजादी, आजादी, आजादी। आप नहीं जानते क्या हो तुम आजादी के बारे में? तुम नौजवान बस आजादी के नारे लगाने जानते हो। पंडित जी, आजादी इस देश के हर एक नागरिक का अधिकार है और इसे पाने के लिए हमें अलग अलग नहीं बल्कि एकजुट होकर क्रांति करने की जरूरत है। शाबाश भगत, इस देश को तुम जैसे नौजवानों की जरूरत है। आओ हम अग्नि को साक्षी मानकर शपथ लेते हैं। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है लिए हथियार दुश्मन ताक में बैठा उधर और हम तैयार हैं सीना लिए अपना इधर। खून से खेलेंगे होली हर वतन मुश्किल में है, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। 20 के बाद एक ऐसी शर्मनाक घटना हुई जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया, जिसके परिणाम स्वरूप पूरे देश में आक्रोश की भावना जाग उठी। पंडित जी, आज साइमन के खिलाफ विरोध करते समय लाला जी की हत्या हो गई। क्या? जी पंडित जी, जब हमारे क्रांतिकारी भाई साइमन के खिलाफ विरोध कर रहे थे तब उन गोरों ने लाठी चलाने का आदेश दे दिया और हमारे क्रांतिकारी भाइयों के साथ लाला जी भी शहीद हो गए। हम उन गोरों से इस हत्या का बदला जरूर लेंगे पंडित जी। ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। तुम कहना क्या चाहते हो सुखदेव? कहना क्या है पंडित जी? बात साफ है, खून के बदले खून। उन्होंने लाला जी की हत्या की, इस कौम के खून से लाला जी को श्रद्धांजलि देंगे। सही कह रहे हो सुखदेव, पर करना क्या है? करना क्या है? जब स्कॉट अपने जब ऑफिस से बाहर आएगा, उसी टाइम से गोलियों से भून देंगे। ठीक है पंडित जी, मैं कल उसे उड़ा दूंगा। इससे हमेशा मरने की जल्दी क्यों रहती है? बस एक बार इस देश के लिए अपनी जान दे दूं, शान से जीता रहूंगा। मुझे पता है कि तुम में जोश बहुत है, मगर एक क्रांतिकारी हमेशा अपने जोश से नहीं अपनी होश से काम लेता है। योजना के मुताबिक सभी क्रांतिकारी सुबह स्कॉट के ऑफिस के सामने पहुंच जाते हैं। ये स्कॉट नहीं, तो क्या हुआ? ये भी तो उनमें से एक है। मार दो इसे।
कभी नहीं जाना चाहता। किसने किया ये सब? किसने किया? मैं उनके नाम तो नहीं जानता, पर उनमें से एक सिख था। चलो उनका देखते हैं। यहाँ भगत सिंह और उसके साथी सर पर कफन बांधे अपने देश को आजाद कराने के लिए लगे थे, और वहीं भगत सिंह को उनके उनकी बेटे की चिंता सताई जा रही थी। बेबे, अब तो कुछ खा लो। क्यों खामखा अपनी तबीयत खराब कर रही हो? नहीं, जब तक मैं अपने भागो वाले को नहीं देख लेती मैंने कुछ नहीं खाना। बेबे, ऐसा कब तक चलेगा? ओए मेरे भागो वाले, तू आ गया? कहाँ चले गए तो पुत्र? तुम्हारे याद मेरी सताए जा रही थी। हाँ बेबे, मैं आ गया। पर ये क्या, तू खाना क्यों नहीं खा रही? हाँ देख क्या हालत बना रखी है अपनी। मेरी चिंता ना कर पुत्र, तू आ गए है ना, मैं ठीक हो जाऊंगी। बस मेरी एक इच्छा पूरी कर दे। कौन सी इच्छा माँ? मैं चाहती हूँ तू और जसप्रीत शादी कर ले। पर माँ तू जानती है। मैं ये नहीं कहती तू जो कर रहा है वो गलत है, पर हर माँ का ख्वाब होता है वो अपने बेटे को घोड़े चढ़ते हुए देखे। पर माँ। बस भगत, मैंने कुछ नहीं सुनी। तू रुक, मैं तुम्हारे लिए लस्सी बना कर लाती हूँ। जसप्रीत, मैं ये नहीं कहता कि मैं तेरे से प्यार नहीं करता, पर मैं ये शादी नहीं कर सकता। क्यों जी? मैं क्यों आपकी दुल्हन नहीं बन सकती? क्या कमी है मुझमें? क्योंकि मैंने अपनी दुल्हन पहले ही चुन ली है। क्या? कौन है वो? किसकी बेटी है? वो भारत माँ की बेटी है और उसका नाम है आजादी। देव, तुम यहाँ? हाँ भगत, पुलिस हमारे पीछे गई है। हमें जल्दी से यहाँ से निकलना होगा, और पंडित जी ने भी हमें बुलाया है। जसप्रीत, मैं चलता हूँ। तुम अपना और माँ बाबू जी का ख्याल रखना। चलो सुन दो। सारे क्रांतिकारी दिल पहुंचते हैं। हालांकि ये तो पूरे देश को पता था कि सॉन्डर्स की हत्या लाला जी की मौत का बदला लेने के लिए किया गया था, पर अंग्रेज इन्हें हत्यारा बता रहे थे और कांग्रेस भी चुप्पी से इसका समर्थन कर रही थी। पर इस बार इन्होंने कुछ ऐसी योजना बनाई जिसकी गूंज इन बहरे अंग्रेजों के साथ साथ पूरे देश को सुनाई देती। क्रांति की इसी कड़ी में भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त अंग्रेजों की इस चल रही असेंबली में बम फेंकते हैं और आपको ब्रिटिश हुकूमत के सामने आत्मसमर्पण कर देते हैं। बोल, हम बोले। You bloody Indians! You know nothing! तुम हिंदुस्तानियों में और कुत्तों में कोई डिफरेंस नहीं। तुम लादोगे भूतों को, बातों की बात समझ में नहीं आती। पीछे भागो! क्रांतिकारी बनेगा, हाँ बनूंगा। बम बनाएगा, हाँ बनाऊंगा। आजादी लाएगा, लाऊंगा। 1600 पहचानिए जो लड़े तीन के हैं, पुरजा कट मरे कबूल न छाड़ेंगे। ये क्रांतिकारी का शरीर है, किसी अंग्रेज के कट्टू का नहीं। तुम थक गया होगा, किसी और को बुला। और नसों में इनकलाब होश दुश्मन के उड़ा देंगे। रह गए जोश जिनमें इंतहाई मंजिल में है, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है। देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। एक क्रांतिकारी के साथ एल्फ्रेड पार्क में भगत राजगुरु और सुखदेव को जेल से भगाने की योजना बनाते हैं।
ये बहुत ही गलत किया। एक क्रांतिकारी कभी अपना हथियार नहीं डालता। मुझे उन्हें छुड़ाना होगा। उनके बिना क्रांति अधूरी है। पंडित जी, अगर गांधी जी चाहे तो उनकी फांसी को रोक सकते हैं। तुम जाओ, मैंने संभाल लूंगा। जाओ। और पंडित जी, हे भारत माता, मुझे माफ कर। इस जिंदगी में मैं तेरी इतनी ही सेवा कर सका। मैं आजाद पैदा हुआ था और आजादी तेरे चरणों में अपना जीवन समर्पित कर रहा हूं। भारत माता की जय। मैं तुझे आजाद करा दूंगा, ये कसम है तेरे चरणों की, ये कसम है तेरे चरणों की। दुश्मनों को मार भगाऊंगा, ये कसम है तेरे चरणों की, ये कसम है तेरे चरणों की। इन्हीं विचारधाराओं के साथ चंद्रशेखर आजाद शहीद हो जाते हैं। राजगुरु दफा 302 के तहत फांसी। ओए शाबाश सुखदेव, दफा 302 के तहत फांसी। ओए खुश कर देता ओए आते में बोली जा भगत सिंह, दफा 302 के तहत फांसी। इनकलाब जिंदाबाद। आते हुए लीजिए ना, आते हुए पीछे पीछे एक क्रांतिकारी भाई, एक बार गले मिलना चाहूँ। How do I know? हथकड़ी बनाओगे। जिंदाबाद होना था। राजगुरु और सुखदेव को बचाने के लिए मैं खुशी से अपना जीवन भी दे देता, पर सच तो ये है कि वो खुद ही जीना नहीं चाहते थे। मैं उनकी देशभक्ति की भावना का आदर करता हूँ, मैं उनकी कुर्बानी और बहादुरी का भी आदर करता हूँ, पर मैं अहिंसा का समर्थन नहीं करता। जरूरी नहीं कि क्रांति में अभी सब संघर्ष शामिल हो। ये पिस्टल और बम का पंथ नहीं था। क्रांति अहिंसा से भी लाई जा सकती है। अब भी किसका खून न खोला, वो खून नहीं वो पानी है, जो देश के काम न आए वो बेकार जवानी है। वतन के शहीदों के यही अफसाने निकलेंगे, है कितना प्यार है देश में, हम समझाने निकलेंगे। यही है वो क्रांतिकारी जिनकी शहादत की वजह से आज हमारा देश स्वतंत्र है। यही है वो क्रांतिकारी
जिनकी कुर्बानियों की वजह से आज पूरा देश राहत की सांस लेता है। आई रिक्वेस्ट ऑल द ऑडियंस प्रेजेंट हियर, प्लीज स्टैंड अप इन द ऑनर ऑफ इंडियन नेशनल फ्लैग। प्लीज स्टैंड अप एंड लेट्स सैल्यूट द रिच हेरिटेज ऑफ इंडियन नेशनल फ्लैग। भारत हमको जान से प्यारा है, सबसे न्यारा गुलिस्तां हमारा है। भारत हमको जान से प्यारा है, सबसे न्यारा गुलिस्तां हमारा है। सदियों से भारत भूमि दुनिया की शान है, भारत माँ की रक्षा में जीवन कुर्बान है। भारत हमको जान से प्यारा है, सबसे न्यारा गुलिस्तां हमारा है।